बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला की खैर व बरक़ात से खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ आलू कीमे की जो रेसिपी है वो शेयर करने जा रही हूँ अपनी मम्मा की। मेरी मम्मा बहुत ज़्यादा मज़े का खाना बनाती हैं। उससे पहले मम्मा ने आपके साथ पालक गोश्त की भी रेसिपी शेयर की है, तो मैं आपके साथ आलू कीमे की रेसिपी शेयर करती हूँ। सबसे पहले आपने क्या करना है, ये प्याज मैंने चॉप किया है, आपने प्याज ऐड कर लेने हैं, ये देखें। उसके बाद जो है टमाटर मिर्चें, यानी कि आपने अपने जायके के मुताबिक उसको ग्राइंड कर लेना है और आपने इसमें ऐड कर लेना है। ये देखिए मैंने ग्राइंड किए हुए हैं, सारा मटेरियल मैंने पहले से ही तैयार करके रखा हुआ है। उसके बाद आपने इसमें अदरक लहसुन ऐड कर लेना है, यानी कि गार्लिक और जिंजर का पेस्ट जो है पिसा हुआ। आप फौरी तौर पर बना सकते हैं और बनाकर भी रख सकते हैं, आपने वो इसमें ऐड कर देना है। ये देखें, ये जिंजर गार्लिक पेस्ट है जो मैंने पहले से ही ग्राइंड करके रखा। आपने इसमें 3 टेबल स्पून इसमें ऐड कर लेने हैं जिंजर गार्लिक पेस्ट के, ये देखें, ठीक है। उसके बाद ये देखें, जो आपने इसमें मसाला ऐड करना है, ये हमारे जायके के मुताबिक मैंने मसाला इसमें निकाल कर रखा है। आपने अपने जो टेस्ट के मुताबिक है इसमें मसाला ऐड कर लेना है कि कितना नमक, कितनी मिर्चें डालनी है। मैंने जो निकाला 2 टेबल स्पून मैंने नमक निकाला हुआ है, 2 टेबल स्पून मैंने लाल मिर्चें निकाली हैं और साथ में हल्दी है। ये भी आपने इसमें ऐड कर देना है, ठीक है। उसके बाद जो कीमा है हमारा, आपने वो इसमें ऐड करना है। ये देखें, कीमा भी आपने इसमें ऐड कर लिया। अब देन आपने क्या करना है, इसमें जितना भी पानी डालना है जिसमें ये अच्छे तरीके से गल जाए, गोश्त कच्चा ना रहे, उतना पानी आपने इसमें ऐड कर लेना है। ये देखिए, ये आपने इसमें पानी ऐड कर लिया। उसके बाद आपने इसको अच्छे तरीके से एक बार इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है, ताकि जो हमने नमक, मिर्चें और हल्दी वगैरह डाली है, प्याज वगैरह, वो अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। देन आपने क्या करना है, इसको फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देना है। ये देखिए जी, जो कीमा है जो हमने फ्लेम पर पकने के लिए रखा था, वो देखें ये पकना शुरू हो गया है। अब देख सकते हैं, जब इसका पानी सूख जाएगा, हमने क्या करना है, इसके अंदर घी या जो भी आप ऑयल यूज़ करते हैं वो इसके अंदर डाल के आपने इसको अच्छे तरीके से पकाना है, ताकि जो इसकी स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हम बहुत कम ऑयल डाल कर उसको पकाते हैं, तो जो उसकी हमारे गोश्त की स्मेल होती है वो स्मेल नहीं जाती है, ताकि जब हम खाते हैं तब भी हमें स्मेल आती है। आपने इसको अच्छे तरीके से पकाना है ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। ये देखें, आप देख सकते हैं कि ये 10 मिनट पका है और उसके ऊपर इसका अपना ही मतलब ने गोश्त ने, यानी कि रोगन जो था उसने जो है घी छोड़ दिया। अभी मैंने इसमें अलग से घी ऐड नहीं किया। अब मैंने क्या करना है कि इसमें दही ऐड कर देना है। ये देखें, ये 3 टेबल स्पून दही है, ये इसमें जायका लाएगा, खटास लाएगा, ठीक है। क्योंकि आजकल जो प्याज है वो मीठे मीठे होते हैं, उनसे सालन में जो जायका मीठा मीठा आता है, इसलिए 3 टेबल स्पून मैं इसमें दही ऐड कर दूँगी। उसके बाद फिर इसको थोड़ी देर के लिए पकने के लिए रख दूँगी। जब पानी बिल्कुल अच्छे तरीके से खुश्क हो जाएगा, इसके अंदर घी ऐड करूँगी। ये देखिए, ये मैंने इसमें दही ऐड कर दिया है। अब इसको मैं फिर से पकने के लिए फ्लेम पर रख रही हूँ। ये देखिए, ये 3 चम्मच मैं इसमें घी के ऐड कर रही हूँ। ये मैंने इसमें 3 चम्मच जो है घी के ऐड कर दिया। अब आपने इसको अच्छे तरीके से बनाना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि जब घी मेल्ट हुआ है तो घी सारा हमारा सालन के ऊपर आ चुका होगा। अब ये देखिए, पक रहा है सालन। ये देखिए, मम्मा ने बीच में आलू ऐड कर दिए हैं। मम्मा इसको अच्छे तरीके से वेल मिक्स कर रही हैं, ताकि आलू और कीमा बराबर अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। ये जायके के लिए मम्मा ने इसमें थोड़ा सा कढ़ाई गोश्त का मसाला ही ऐड कर दिया। ये देखिए, मम्मा ने इसको पकने के लिए छोड़ दिया। ये 3 या 4 मिनट हद पकेगा, इसका पानी खुश्क हो जाएगा, इसका घी जो है वो ऊपर आ जाएगा।